हमने अभी ये आदेश पारित किए हैं। मैंने कहा है कि हरियाणा की कोई भी सड़क वो टूटी हुई दिखाई नहीं देनी चाहिए और उसके लिए हमने एक उसकी किस्त भी जारी की है। मुझे खुशी है आपको बताते हुए कि इन 100 दिनों के अंदर जी मैंने हरियाणा प्रदेश की 810 किलोमीटर लंबी सड़कों के लिए 347 करोड़ रुपए मुरम्मत के लिए वो जारी करने का आदेश दिया है जी, ताकि सड़कों की मुरम्मत हो, कोई भी सड़क टूटी हुई ना हो जी। हमारा ये कि आने वाले इस समय के अंदर हरियाणा प्रदेश के अंदर कोई सड़क टूटी हुई नहीं होनी चाहिए।